ਸੀ ਈਕੋਸਿਸਟਮ। ਈਕੋਸਿਸਟਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਸੀਗਾ ਬਾਇਓਟਿਕ ਕੰਪੋਨੈਂਟਸ। ਟੂਡੇ ਵੀ ਵਿਲ ਸਟਾਰਟ ਵਿਦ ਏ ਬਾਇਓਟਿਕ ਕੰਪੋਨੈਂਟਸ। ਹੁਣ ਨਾਮ ਤੋਂ ਹੀ ਕਲੀਅਰ ਆ, ਏ ਬਾਇਓਟਿਕ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਨੋਨ ਲਿਵਿੰਗ। ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਫੈਕਟਰਸ ਰੋਲ ਪਲੇ ਕਰਦੇ ਆ ਈਕੋਸਿਸਟਮਸ ਵਿੱਚ ਆ ਨੋਨ ਲਿਵਿੰਗ। ਨੋਨ ਲਿਵਿੰਗ 'ਚ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡਾ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਲਾਈਟ ਹੋ ਗਈ, ਹਿਊਮਿਡਿਟੀ ਹੋ ਗਈ, ਮੋਇਸਚਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਪ੍ਰੈਸੀਪਿਟੇਸ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਨੋ ਹੋ ਗਈ, ਹੇਲ ਹੋ ਗਈ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਫੈਕਟਰਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਅਸੀਂ ਇਨ ਸ਼ੋਰਟ ਇੱਥੇ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨੇ ਆ। ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਇਲੈਬੋਰੇਟਡ ਡਿਟੇਲ ਚੈਪਟਰ ਵੀ ਹੈਗਾ, ਆਈ ਥਿੰਕ ਸੈਕਿੰਡ ਚੈਪਟਰ ਹੋਏਗਾ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਇੰਨਾ ਕੁ ਵੀ ਯਾਦ ਰੱਖ ਲੈਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਟੇਲਡ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਸ ਬਸ ਪਾਣੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਦੋ ਚੈਪਟਰ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਆਪਸ 'ਚ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਡਿਸਕਸ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਪਾਂ ਉਹ ਵੀ ਪੜ੍ਹ ਲਾਂਗੇ ਵੈਸੇ। ਅਤੇ ਬੇਟਾ ਹੁਣ ਜੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਦੀ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਔਰਗੈਨਿਜ਼ਮਸ ਆ ਉਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨ 'ਚ ਅਗਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਅਡਾਪਟ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਉਹ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰਨਗੇ, ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਡੈਡ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਆ ਕੁਛ ਪਲਾਂਟਸ ਆ ਜਾਂ ਵੈਸੇ ਅਸੀਂ ਐਨੀਮਲਸ ਦੀ ਘੱਟ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਕੁਛ ਪਲਾਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ 5 ਡਿਗਰੀ ਟੈਂਪਰੇਚਰ 'ਤੇ ਵੀ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰ ਜਾਣਗੇ, ਕੁਛ 85 ਡਿਗਰੀ 'ਤੇ ਵੀ, ਸਮ ਐਟ 35 ਡਿਗਰੀ ਸੀ ਟੈਂਪਰੇਚਰ 'ਤੇ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਹੁਣ ਇਹ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰੂਗਾ ਕਿ ਕਈ ਵਾਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆ ਕਿ ਕਈ ਪਲਾਂਟਸ ਦੇ ਸਪੋਰਟਸ ਹਾਈ ਟੈਂਪਰੇਚਰ 'ਤੇ ਡੈਡ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਕਈਆਂ ਦੇ ਸਰਵਾਈਵ ਵੀ ਉਸ ਟੈਂਪਰੇਚਰ 'ਤੇ ਕਰਦੇ ਆ। ਸੇਮ ਵੇ ਸੀਡਸ ਹੋ ਗਏ, ਹੈ ਨਾ। ਤਾਂ ਇਹ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰੂਗਾ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਪਲਾਂਟਸ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਅਡਾਪਟ ਕੀਤਾ ਆ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲਾਈਫ ਜਿਹੜੀ ਆ ਪੀੜ੍ਹੀ ਦਰ ਪੀੜ੍ਹੀ ਚੱਲੀ ਆ ਰਹੀ ਆ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਜਿਵੇਂ ਮਨੀਕਰਨ ਹੋਟ ਸਪ੍ਰਿੰਗਸ ਆ ਉੱਥੇ ਕਿੰਨਾ ਹਾਈ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਹੁੰਦਾ, 60 to 90 degrees ਸੀ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸਨੋ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਓ, ਹੇਮਕੁੰਡ ਸਾਹਿਬ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਵੀ ਪਲਾਂਟਸ ਫਲਾਰਿੰਗ ਪਲਾਂਟਸ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਆ, ਤਾਂ ਉਹ ਉਸ ਕੰਡੀਸ਼ਨ 'ਚ ਅਡੈਪਟਿਡ ਆ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਕਈ ਮਾਈਨਸ 'ਚ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਆ, -30 to -50, ਉਹ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਆ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਰੇਂਜ ਜਿਹੜੀ ਆ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਏਰੀਆਸ 'ਚ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਆ, ਅਤੇ ਤਾਂ ਹੀ ਕਰਕੇ ਉੱਥੇ ਡਿਫਰੈਂਟ ਡਿਫਰੈਂਟ ਲਾਈਫ ਫੋਰਮਸ ਆ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਐਨੀਮਲਸ ਪਲਾਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡੈਜ਼ਰਟ ਏਰੀਆ 'ਚ ਮਿਲਣਗੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਮਿਲਣਗੇ, ਅਮੈਰੀਕਾ 'ਚ ਟੈਂਪਰੇਟ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉੱਥੇ, ਕੋਈ ਜਿਹੜੇ ਪਲਾਂਟਸ ਟ੍ਰੋਪੀਕਲ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ 'ਚ ਆ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਉਹ ਟੈਂਪਰੇਟ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ 'ਚ ਨਾ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰਨ। ਸੇਮ ਵੇ ਹਾਈ ਔਰ ਲੋ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਆ ਉਹ ਜੇ ਨਾ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰ ਸਕਣ ਤਾਂ ਫਿਰ ਡੈਥ ਆਫ ਔਰਗੈਨਿਜ਼ਮ ਹੋ ਜਾਣੀ ਆ, ਇਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ੂਲੋਜੀ 'ਚ ਪੋਏਕਿਲੋਥਰਮਲ ਔਰਗੈਨਿਜ਼ਮਸ, ਹੋਮਿਓਥਰਮਲ ਔਰਗੈਨਿਜ਼ਮਸ, ਹੈ ਨਾ, ਪੜ੍ਹੇ ਆ ਕੋਲਡ ਬਲੱਡਡ ਵਾਰਮ ਬਲੱਡਡ ਐਨੀਮਲਸ। ਤਾਂ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਕੁਛ ਜਿਹੜੇ ਆ ਠੰਡ ਵਿੱਚ ਲੁਕ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਲੱਡ ਜਿਹੜਾ ਆ ਕਲੋਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਆ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕੋਲਡ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਦੇ ਤਾਂ ਉਹ ਵਾਰਮ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ 'ਚ ਛੁੱਪ ਜਾਂਦੇ ਆ ਜਾ ਕੇ। ਸੇਮ ਵੇ ਪਲਾਂਟਸ ਵੀ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਗਮਲਿਆਂ ਦੀ ਵੀ ਅਗਰ ਦੇਖੋ ਕਿ ਆਪਾਂ ਗਮਲਿਆਂ 'ਚ ਸਪੋਜ਼ ਨਿੰਮ ਲਗਾਈ ਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਤੁਲਸੀ ਲਗਾਈ ਆ, ਜਦੋਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੋਰਾ ਪੈਂਦਾ ਆ ਤਾਂ ਉਹ ਡੈਡ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਨਹੀਂ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰ ਪਾਉਂਦੇ। ਅਗਰ ਮੋਡਰੇਟ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਤਾਂ ਉਹ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰਦੇ ਆ। ਸੇਮ ਵੇ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਕੁਛ ਤੁਸੀਂ ਇਹੀ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਆ ਕਿ ਕੁਛ ਪਲਾਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਹਾਈ ਟੈਂਪਰੇਚਰ 'ਤੇ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰਦੇ ਆ, ਕੁਛ ਲੋ ਟੈਂਪਰੇਚਰ 'ਤੇ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰਦੇ ਆ, ਔਰ ਕੁਛ ਮੋਡਰੇਟ ਟੈਂਪਰੇਚਰ 'ਤੇ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰਦੇ ਆ। ਇਹ ਵੇਰੀ ਕਰਦੇ ਆ ਫਰੋਮ ਪਲਾਂਟਸ ਟੂ ਪਲਾਂਟਸ ਜਾਂ ਫਰੋਮ ਏਰੀਆ ਟੂ ਏਰੀਆ। ਡੈਜ਼ਰਟ ਏਰੀਆ ਦੇ ਪਲਾਂਟਸ ਅਲੱਗ ਹੋਣਗੇ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਜਿਹੜਾ ਆ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਰੋਲ ਪਲੇ ਕਰਦਾ ਆ ਇਨ ਮੈਂਟੇਨਿੰਗ ਪਲਾਂਟ ਗਰੋਥ ਕਹਿ ਲਓ ਜਾਂ ਔਰਗੈਨਿਜ਼ਮਸ ਦੀ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਮੈਂਟੇਨ ਕਰਨ 'ਚ, ਪਲੱਸ ਈਕੋਸਿਸਟਮ ਨੂੰ
मेंटेन करन च, एक बैलेंस मेंटेन करन च, है ना। तो शायद पढ़िया भी होवे किसे क्लास। फिर सेकंड फैक्टर हैगा लाइट। हुन जिन्ना टेंपरेचर इंपॉर्टेंट है उन्ना लाइट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लाइट जड़ी आ सन तो मिलती है, प्लांट्स लई लाइट जरूरी है कि क्लोरोफिल लाइट दी प्रेजेंस दे विच फोटोसिंथेसिस करता है, विदाउट लाइट फोटोसिंथेसिस पॉसिबल नहीं हुंदा हैगा। जे प्लांट्स नहीं बने तो हो सकता ग्रो नहीं किते, तो हर्बीवोर्स हो सकता घट हो, हर्बीवोर्स की गिनती घटी तो कार्निवोर्स की घटेगी, फूड चेन जड़ी है पूरी डिस्टर्बड होएगी। सो मॉडरेट लाइट पीरियड जड़ा हर चीज़ नू प्लांट्स नू चाहिदा वो होना ही चाहिदा है। ते इक्वेटर ते जड़ी लाइट या पोल्स ते चले जाइए असी, है ना, आ इक्वेटर लाइन है, आ पोल्स होंगे या इधर पोल है, नॉर्थ पोल साउथ पोल ईस्ट पोल वेस्ट पोल, तो बेटा हर जगह जड़ी है लाइट टेंपरेचर प्रेशर रेनफॉल सारे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। सॉरी सेम वे हुन जे असी गल करिए कि हर एरिया दे विच लाइट जड़ी आ मतलब प्लांट्स नू प्रॉपर अगर लाइट मिलती है ता ही फोटोसिंथेसिस होएगा। सेम वे लाइट दे विच ट्रांसपीरेशन होया ट्रांसपीरेशन रेट जड़ा वो ज़्यादा हुंदा है एज़ कंपेयर टू डार्क कंडीशंस। तो ये सारिया कंडीशन हेल्प कर दिया है लाइट नू इन मेंटेनिंग द इकोसिस्टम। हुन जे असी फॉरेस्ट की भी गल करिए बेटा, तो प्रोडक्टिविटी भी जड़ी है ना फॉरेस्ट की और लाइट पर डिपेंड करती है। हुन ट्रीज जड़े आ ओह ज़्यादा जल्दी क्योंकि उन्हां दी लेंथ वड्डी हुंदी है, कैनोपी उपरों फैली हुंदी है, तो ईजीली लाइट एबजॉर्ब कर लेंदे आ। कंपैरेटिवली जड़े शेडी प्लांट्स उन्हां दे थल्ले श्रब्स हर्ब्स ग्रो करदे आ, उन्हां नूं थोड़ी लाइट पहुँचती है तो उन्हां दी प्रोडक्टिविटी जड़ी है घट हुंदी है। सेम वे जे असी एक्वेटिक इकोसिस्टम की गल करिए, जड़े उपर फ्लोटिंग जड़े प्लांट्स होंगे आ फ्लोटिंग हाइड्रोफाइट्स असी कह सकते हैं, वो ज़्यादा प्रोडक्टिव होंगे आ। जड़े सबमर्ज्ड होंगे वो घट, क्योंकि उत्थे लाइट जड़ी आ वह घट पहुँचती है। अदर प्रोसेसेस भी लाइट कंट्रोल कर दी है प्लांट्स, जिदा फोटो पीरियडिज़म च फ्लारिंग ते इफेक्ट पैंदा है फोटो पीरियडिज़म दा, दैन जड़े आह सीड दे जर्मिनेशन च हेल्प कर दी है लाइट, है ना। फिर लीफ फॉल तुसी ओह एब्सिशन वगैरह पढ़िया होना उस चैप्टर च, लीफ फॉल वगैरह आपां पढ़ीदा आ पढ़िया आ। तो मॉर्फोजेनेसिस, मॉर्फोजेनेसिस क्या हुंदा बेटा, डिफरेंशिएशन तो हो गया कि प्लांट दे जड़े कल्ले कल्ले पार्ट्स जो डिफरेंशिएट हो गया, लीफ स्टेम रूट्स बड्स, है ना, ये डिफरेंशिएशन हो गया। दैन मॉर्फोजेनेसिस क्या हुंदा आ, टिशू ऑर्गेनाइजेशन इन्हां दे विच किहड़े टिशूस आ वो जदों पूरी तरह डेवलप हो जाते हैं, शेप ऑफ प्लांट साइज ऑफ प्लांट ये सारे मॉर्फोजेनेसिस दे विच आंदे आ, या इन्हां दा एक ऑर्गेनाइज्ड ऑर्गेनाइजेशन होना वो असी कह दिंदे आ मॉर्फोजेनेसिस। तो फिर हुन बेटा आपां जिद्दां पंजाब दे ज़्यादातर लोग कैनेडा गए हुए आ, तो आपां उत्थे अपने आप नूं बर्फीले एरिया च या गर्म एरिया च ढालदे आ। सेम वे प्लांट्स भी हैगे आ कि कई प्लांट्स जड़े आ ड्यू टू एनी यह क्लाइमेटिक फैक्टर्स के कारण भी मूव कर जाते एनिमल्स। तो प्लांट्स हुण जे असी कैनेडा तो या इटाली तो कोई प्लांट लिया के इत्थे लाया, जरूरी नहीं वो मरे और जरूरी नहीं कि वह सरवाइव करे, पर जे वो अपने आप नूं इन्हां कंडीशनस के अकॉर्डिंग ढाल लैंदा तो 101% वह सरवाइव करेगा। सेम वे फिर विंड हैगी, विंड भी तुसी हुण हायर क्लास चो तो थानू पता ही है कि वैदर ट्रांसपीरेशन पॉलीनेशन ये सारे जड़े हैगे आ, डिस्पर्सल ऑफ सीड हो गया, पोलन ग्रेन्स हो गए,
ये सारे जड़े आ डिपेंड करते हैं विंड पे। हुन कुछ ड्रॉबैक्स भी होंगे आ कि जिदा हाई स्पीड अगर विंड होंगी आ तो वह ट्री की ग्रोथ न कई बार रोक देंदी आ। अगर इक्को ही डायरेक्शन में विंड ब्लो करे ਤਾਂ ਬ੍ਰਾਂਚ ਉਸ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਨੂੰ ਵਿੰਡ ਬਲੋ ਕਰਦੀ ਉਸ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਬ੍ਰਾਂਚਸ ਪ੍ਰੋਪਰ ਡਿਵੈਲਪ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਸੋ ਮੈਨੀ ਫੈਕਟਰਸ ਏਬਾਇਓਟਿਕ ਆ ਜਿਹੜੇ ਹੈਲਪ ਕਰਦੇ ਇਨ ਮੇਨਟੇਨਿੰਗ ਦਾ ਈਕੋਸਿਸਟਮ ਜਾਂ ਪਲੇਸ ਐਨ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਰੋਲ ਇਨ ਈਕੋਸਿਸਟਮ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਆਪਣੇ ਨੈਕਸਟ ਫੈਕਟਰ ਦੀ ਤਾਂ ਨੈਕਸਟ ਫੈਕਟਰ ਹੈਗਾ ਆ ਹਿਊਮਿਡਿਟੀ। ਹਿਊਮਿਡਿਟੀ ਬੇਟਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਆ ਕਿ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆ ਕੀ ਹੁੰਦਾ। ਹਿਊਮਿਡਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਅਮਾਊਂਟ ਆਫ ਵਾਟਰ ਵੇਪਰ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਇਨ ਦਾ ਐਟਮੋਸਫੇਅਰ, ਕਿੰਨਾ ਅਮਾਊਂਟ ਵਾਟਰ ਐਟਮੋਸਫੇਅਰ 'ਚ ਵਾਟਰ ਵੇਪਰ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਆ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਹਿਊਮਿਡਿਟੀ। ਹਿਊਮਿਡਿਟੀ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਆ ਕੰਟਰੋਲਸ ਦਾ ਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆਫ ਕਲਾਊਡਸ, ਡਿਊ, ਫੋਗ, ਧੁੰਦ ਧੰਦ। ਜਿਹੜੇ ਇਪੀਫਾਈਟਸ ਆ ਉਹ ਹਿਊਮਿਡ ਏਰੀਆਸ 'ਚ ਗਰੋ ਕਰਦੇ ਆ। ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਆਹ ਜਿਹੜੇ ਇਵੈਪੋਰੇਸ਼ਨ ਆਫ ਵਾਟਰ ਇਹ ਸਾਰਾ ਹੁੰਦਾ ਆ ਹਿਊਮਿਡਿਟੀ ਦੇ ਥਰੂ। ਟ੍ਰਾਂਸਪੀਰੇਸ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਪ੍ਰੈਸੀਪੀਟੇਸ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਅਫੈਕਟਿਡ ਹੁੰਦੇ ਆ ਹਿਊਮਿਡਿਟੀ ਨਾਲ। ਜਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਪਲਾਂਟਸ ਐਨੀਮਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੋਡੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਆ ਫੋਰ ਰਿਡਿਊਸਿੰਗ ਵਾਟਰ ਲੋਸ ਫਰੋਮ ਦੇਅਰ ਬਾਡੀ ਇਨ ਏਰੀਡ ਏਰੀਆਸ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਹਿਊਮਿਡਿਟੀ ਦੇ ਕਾਰਨ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਫਿਰ ਆ ਗਿਆ ਪ੍ਰੈਸੀਪੀਟੇਸ਼ਨ। ਪ੍ਰੈਸੀਪੀਟੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਆ ਰੇਨਫੋਲ, ਸਨੋ, ਡਿਊ, ਹੇਲ ਇਹਦੇ ਫੋਰਮ 'ਚ ਹੋ ਸਕਦਾ ਆ। ਪੀਰੀਓਡਿਸਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਡਿਟਰਮਾਈਨ ਕਰਦੀ ਆ ਕਿ ਰੇਨਫੋਲ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਫੋਰੈਸਟ ਹੋ ਸਕਦਾ ਏਰੀਆ 'ਚ। ਜਿੱਦਾਂ ਏਵਰਗ੍ਰੀਨ ਜਿੱਥੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਿ ਟ੍ਰੀਸ ਪੱਤੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆ ਗ੍ਰੀਨ ਹੁੰਦੀਆਂ ਆ, ਪੱਤਝੜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਰੇਨਫੋਲ ਜਿਹੜਾ ਆ ਮੋਡਰੇਟ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਰੇਨੀ ਪੀਰੀਅਡ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਡੈਸੀਡੀਅਸ ਜਿੱਥੇ ਪੱਤਝੜ ਹੁੰਦਾ ਆ ਹੈ ਨਾ, ਮੋਡਰੇਟ ਰੇਨਫੋਲ ਆਪਣੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੈਸੀਡੀਅਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ। ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਨੈਕਸਟ ਫੈਕਟਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵਾਟਰ। ਵਾਟਰ ਬੇਟਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਇਹ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਆ ਫੋਰ ਸੋਇਲ। ਚਲੋ ਐਨੀਮਲਸ ਨੂੰ ਤਾਂ ਚਾਹੀਦਾ ਹੀ ਚਾਹੀਦਾ ਆ, ਫਿਰ ਕਈ ਪਲਾਂਟਸ ਐਨੀਮਲਸ ਇਕੁਏਟਿਕ ਸਿਸਟਮ 'ਚ ਗਰੋ ਕਰਦੇ ਆ, ਮੋਡੀਫਿਕੇਸ਼ਨਸ ਉਹਨਾਂ ਪਲਾਂਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਦਾਂ ਦੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਅਗਰ ਲੋਟਸ ਦਾ ਟੀ ਐੱਸ ਕੱਟੂਗੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਰੇਨਕਾਈਮਾ ਵਗੈਰਾ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਆ, ਉਹ ਫੋਰ ਏਰੀਏਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਆ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਪਲਾਂਟਸ ਡਰਾਈ ਏਰੀਆਸ 'ਚ ਗਰੋ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ੀਰੋ ਫਾਈਟਸ ਕਹਿੰਦੇ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਆ। ਮੋਡੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਆ ਫੋਰ ਤਾਂ ਕਿ ਵਾਟਰ ਐਬਜ਼ੋਰਪਸ਼ਨ ਹੋ ਸਕੇ। ਟ੍ਰਾਂਸਪੀਰੇਸ਼ਨ ਕਈਆਂ 'ਚ ਘੱਟ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਤਾਂ ਘੱਟ ਹੋਵੇ, ਅਗਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਤਾਂ ਸਟੋਮੈਟਾ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡਿਵੈਲਪ ਹੋਣ ਕਿ ਰੇਟ ਆਫ ਟ੍ਰਾਂਸਪੀਰੇਸ਼ਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ। ਹੁਣ ਐਨੀਮਲਸ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਜਰਾ ਘੱਟ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨਾ ਆ। ਹੁਣ ਕੈਮਲ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੀ ਆ ਕਿ ਰਾਜਸਥਾਨ 'ਚ ਉਹਨੂੰ ਅਗਰ ਕਈ ਦਿਨ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਉਹ ਤਾਂ ਵੀ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰ ਸਕਦਾ ਆ। ਸੇਮ ਵੇ ਕੰਗਾਰੂ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ 'ਚ ਸੀਮਿਤ ਆ, ਹੈ ਨਾ। ਤਾਂ ਕਈ ਜਿਹੜੇ ਇਕੁਏਟਿਕ ਐਨੀਮਲਸ ਆ ਜਾਂ ਪਲਾਂਟਸ ਆ ਉਹ ਬੜੇ ਐਨੀਮਲਸ ਦਾ ਫੂਡ ਬਣਦੇ ਆ, ਤਾਂ ਫੂਡ ਚੇਨ ਵੀ ਉੱਥੇ ਚੱਲਦੀ ਆ। ਨਿਊਟ੍ਰੀਐਂਟ ਸਾਈਕਲਿੰਗ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਵੇਸਟ ਬਾਹਰ ਕੱਢਦੇ ਆ, ਖੁਦ ਮਰਦੇ ਆ, ਪਾਣੀ 'ਚ ਮਿਲਦੇ ਆ, ਐਕਸਕ੍ਰੀਟਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਾਂ ਡੈਡ ਬਾਡੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡੀਕੰਪੋਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਤੀ ਨਿਊਟ੍ਰੀਐਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਪਾਣੀ ਜਾਂ ਸੋਇਲ 'ਚ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਸੋ ਔਨ ਇਹ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਨਿਊਟ੍ਰੀਐਂਟ ਸਾਈਕਲਿੰਗ ਲਈ ਜਾਂ ਫਿਰ ਫੂਡ ਚੇਨ ਲਈ ਵੀ, ਈਕੋਸਿਸਟਮ 'ਚ ਫੂਡ ਚੇਨ ਨੂੰ ਚੱਲਣ ਲਈ ਵੀ ਇਨ ਵਾਟਰ ਦੀ ਲੋੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਵਾਟਰ ਦੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਆ, ਦੱਸਣ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਪਲਾਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਇਕੁਐਟਿਕ ਹੈਬੀਟੈਟ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਾਈਡਰੋਫਾਈਟਸ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਐਰੇਨਕਾਈਮਾ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਹੈ ਨਾ। ਇਹ ਸਾਰਾ ਆਪਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਹੀ ਦਿੱਤਾ ਆ।
फिर वाटर इंपॉर्टेंट है फॉर ग्रोथ, जे घट पानी मिले मॉइस्चर घट हो कई प्लांट्स की ग्रोथ नहीं होंगी प्रॉपर एंड सो ऑन है ना। तो जे वाटर क्रंस हूँ तुम वॉलवॉक्स वगैरह भी पढ़िया कि पानी के फ्लो नाल जड़े कुछ प्लांट्स आ फ्री फ्लोटिंग होंगे आ वह इधर उधर मूव कर जाते उन्होंने स्पोर्ट्स हो गए या जे हायर प्लांट्स या स्पो लोअर प्लांट्स ही वैसे फ्लोट करेंगे तो स्पोर्ट्स अलग अलग जगह पर डिग जाते हैं तो अपने आप ही वह ग्रो करते हैं। तो फिर कह लो कि डिस्पर्सर च भी वाटर हेल्प करता है। फिर नैक्सट फैक्टर हैगा बैकग्राउंड। बैकग्राउंड बेटा असी प्लांट्स च बहुत ज़्यादा डिस्कस नहीं करना, बैकग्राउंड का मतलब तो हैगा है कि जिदा गिरगिट अपना रंग चेंज कर लैंदा मिट्टी च जांदा तो मिट्टी वर्गा हो जाता है, ब्रांच ते जांदा है स्टैम ते तो ब्राउन कलर का हो जाता है, पत्तियां च ग्रीन कलर का हो जाता है। तो ये एनिमल्स ये अकॉर्डिंग अपने आप को ज़्यादा एनिमल्स से यह काम करता है फैक्टर एज कंपेयर टू प्लांट्स। हूँ जोड़ा इंपॉर्टेंट है टोपोग्राफी। टोपोग्राफी बेटा आप पढ़ते हैं तो उसी मैप देखा आ आल्टीट्यूड हों पहाड़ों की स्लोप हो गई पीक हो गई है ना प्लेन एरिया हो गया ये सारे जड़े है वैल फिर खाइया हो गई है ना प्लेन्स हो गए टोपोग्राफी इन बहुत सारे फैक्टर्स नो टोपोग्राफी इन्फ्लुएंस कर दिया जिदा विंड ब्लो करन च रेनफॉल लियान च लाइट इंटेंसिटी लाइट द ड्यूरेशन टेंपरेचर ए एटमॉस्फेरिक प्रेशर ये सारे नो टोपोग्राफी जड़ी इन्फ्लुएंस कर दिया। इनू असी एजेंट फॉर आइसोलेशन या फॉर्मेशन ऑफ न्यू स्पीशीज। हुण जिहड़ी टोपोग्राफी आ मैं पहला भी दस्या कि कैनेडा तो अगर इटली तो सीड्स लिया के इंडिया च ग्रो करिए तो अगर वह ग्रो कर जाता है बेटा तो अपने आप ही इट मीनस वो टोपोग्राफी चेंज हो गई वह किहड़े एरिया किन्ने मीन सी लैवल तो उपर सीगा पहाड़ ते सीगा या कित्थे सीगा है ना वो इंडिया च असी अपने घर च लगाया या खेत च लगाया तो उहदी टोपोग्राफी जिहड़ी आ ऑबीवियसली चेंज हुंदी आ हिल तो इत्थों है ना। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर आ इन कह लो कि मेनटेनिंग ईकोसिस्टम या ईकोसिस्टम च फैक्टर जिहड़े आ इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते आ। फिर आ गई गल करिए गैसेस दी ये तो हुण तुसीं बचपन तो ही पढ़ते आ रहे हैं कि नाइट्रोजन गैस जिहड़ी आ 4/5 ऑफ द एटमोसफेयर सारा कवर किया हुंदा आ ये कैमिकली इनर्ट या सॉल्ट जिहड़े ये जिहड़ी गैस हैगी आ इलैक्ट्रोकैमिकल फोटोकैमिकल बायोलॉजिकल फिक्सेशन देखिया ना कि नाइट्रोजन फिक्सेशन हुंदा आ रूट नोड्यूल्स राइजोबियम बैक्टीरिया करता है तो वो सारी जड़ी नाइट्रोजन साइकल जड़ा हुंदा आ एटमॉस्फेयर दे विच सॉयल दे विच। तो हुन जे कार्बन डाइऑक्साइड दी भी असी गल करिए तो जिन्नी कार्बन डाइऑक्साइड सानू चाहिदी आ धरती नू चाहिदी आ प्लांट्स नू चाहिदी आ उन्नी मात्रा ही यूजफुल है। एक्सैस जिहड़ी कार्बन डाइऑक्साइड है वह हार्मफुल हुंदी है प्लांट्स लई भी एनिमल्स लई भी। तब एक चीज़ याद रखनी है कि हर चीज़ की प्रॉपर कंसंट्रेशन प्रॉपर मात्रा ही चाहिए हुंदी है एक्सैस जिहड़ा है वह हमेशा हार्मफुल हुंदा है। फिर हुन वो डिपेंड करूगा कि कई बार कई प्लान जड़ी सॉरी कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन है वो रात नू ज़्यादा इनक्रीज हो जाती है दिन नू घट हुंदी है ना। वाटर प्लांट्स जिमें C4 प्लांट्स हैगे आ हुन ये भी डिपेंड करता है असी जे आल्टीट्यूड लैटीट्यूड की गल करिए तो किते थानू नाइट्रोजन गैशियस कंसंट्रेशन ज़्यादा मिलेगा किते घट मिलेगा किते ऑक्सीजन ज़्यादा मिलेगी किते ऑक्सीजन की मात्रा घट होनी है जिमें जिमें तुसी हेमकुंड साहब अगर
ऊंचाई पे जाओ तो ऑक्सीजन लेवल घटी जाना है। तो ये सारे जड़े फैक्टर्स आ ये रोल प्ले करते हैं इंपॉर्टेंट, ठीक है, इन मेंटेनिंग इकोसिस्टम तो हैगा ही है इन इकोसिस्टम, है ना। हुन पानी डीप अंडर द वाटर एनिमल्स नू ऑक्सीजन दी घट कंसंट्रेशन मिलती है, अपर सरफेस ते हायर मिलती है, सो ऑन। फिर नैक्सट इंपॉर्टेंट फैक्टर हैगा सॉयल, जिहड़ा डिटरमाइन करता ग्रोथ, है ना। सॉयल फर्टाइल होएगी तो फ्लोरा ज़्यादा प्रोडक्टिव होएगा, यील्ड ज़्यादा होनी है, नहीं होएगी तो घट होएगी। अच्छी सॉयल है तो वो वाटर रिटेनिंग कपैसिटी भी ज़्यादा होगी, जेदी नहीं होनी उत्थे फिर सोका पै जाना है, फट जानी है, जड़ी मिट्टी फटी हो देखी है ना तो से थोड़ी छोटी छोटी दरारा, प्रॉपर एरिएशन मिनरल सॉयल्स चुनगे ता ही तो ग्रोथ ऑफ प्लांट प्रॉपर होएगी, है ना। फिर नैक्स पीएच भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। हुन ओशियंस वगैरह चा पीएच घट वध चेंजेस होंगे आ, पीएच ऑलमोस्ट स्टेबल जे ही रहिंदा आ, है ना। बट तुसी हुन देखो कि कई जे किसी मिट्टी च अगर एसिडिक मिट्टी आ तो उत्थे उस तरह के प्लांट्स होंगे। एनिमल्स नू मैं इत्थे हले तुसी एक अद्धे लाइन च लिख देना आ क्योंकि आपां प्लांट्स च पढ़ रहे हैं तो प्लांट्स ते ज़्यादा कंसनट्रेट करांगे। और कई प्लांट्स जड़े आ वो अल्कलाइन कंडीशंस च ग्रो करते हैं, सो इट वेरी करूगा, डिपेंड करूगा। फिर बेटा मिनरल एलिमेंट्स भी ए बायोटिक कंपोनेंट हैगे आ, मिनरल्स भी इंपॉर्टेंट है फॉर ग्रोथ ऑफ प्लांट, है ना, किसी भी चीज़ दी। हुन जिमें थोड़े बिच अगर किसी बिच खून की कमी आ तो एनीमिक पेशेंट आ, उन्होंने फिर अनार खाना चाहिए, कैप्सूल्स लिवोजिन वगैरह खानी चाहिए आ। सेम वे प्लांट्स नू अगर प्रॉपर मिनरल्स मिलेंगे तो ग्रोथ प्रॉपर होएगी, डेफिशिएंसी जड़ी है वह एबनॉर्मल ग्रोथ करेगी, उन्होंने डेथ भी हो सकती है। तो हुन जे थानू मान लो आयरन की कमी है, तुसी एक्सेस आयरन खाई गए या एक्सेस प्रोटीन खाई गए प्रोटीन की डेफिशिएंसी ता भी वह नुकसानदायक है। मतलब तुसी जे सप्लीमेंट भी लेना है तो वह भी एक इनप्रॉपर रेशो लेना है, ये नहीं कि आवागौन फिर वही चीज़ ले जानी है, वह भी नुकसानदायक होंगी है। फिर ये हुन तुसी मिनरल्स थानू पता ही आ, आयरन हो गया, मैगनीशियम हो गया, मैगनीस हो गया, कैल्शियम हो गया, सल्फर हो गया, फॉस्फोरस हो गया, तो ये सारे जड़े आ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है फॉर प्लांट्स प्रॉपर ग्रोथ, न्यूट्रिएंट साइक्लिंग दोबारा सॉरी प्रॉपरली हो ही जाना चाहिए आ। अदरवाइज ईकोस जे प्लांट्स ना होए किसी भी चीज़ नू अफेक्ट होया तो ईकोसिस्टम किते ना किते वीक हो जानी आ, ईकोसिस्टम बैलेंस वीक हो जाना आ। सो ये सारे जड़े फैक्टर्स आ ओहो इंपॉर्टेंट आ फॉर कह लो कि ईकोसिस्टम नू चलांच। इस वीडियो च इन्ना ही बेटा, अपन नैक्सट टॉपिक हुन स्टार्ट करते हैं। ओके, कीप रिवाइजिंग, गुड बाय, कोई प्रॉब्लम हुई तो पूछ लेना है।